students, how are you all? I hope you all must be fine and enjoying your studies through our YouTube channel. Students, we were discussing about constitution, and in constitution we have discussed about its meaning, its definition, its need, necessity, and so many things regarding it. We have discussed about preamble also. Now, we will be studying what are the key features of our constitution. If our constitution was built, then it has something in there, like our Pandit Jawaharlal Nehru has given the draft that this content will be there in our constitution, and according to it, the whole constitution was being made. When our constitution was made, there are certain key features through it. So in today's lecture, we will be discussing the key features of our constitution, which one can say that it summarizes our constitution. What are the main content of our constitution? Like when we have discussed about preamble, it has given us the introductory part of it. Yes, it is a preamble, then it is giving the introduction that this content will be there in our constitution. Fine. So today we will be discussing the key features, and let's discuss one by one. One is federal system, right? All these points are there, which are there the main content of our constitution, and we will be discussing about them one by one in detail. First of all, let us see what are those. One is we have federal system of government, then is separation of power, then we have parliamentary form of government, then there are certain fundamental rights we are having, we have certain directive principles of the state policy, then we have not only we are not having only fundamental rights, we have certain fundamental duties also, right? So these are the main content on which the whole constitutions lie upon. So our first one is federal system. Federal system, like we have, when we talk about the country, then it is a union of several states, isn't it? Like in the, if we talk about India has so many states and union territories. So it comprises all those union territories and states made one India, right? So if we talk about federal system, we have union of several states, and in that several states, each state has certain power. Fine. Suppose if we talk about Uttar Pradesh, then Uttar Pradesh, then we are having one chief minister, fine, one governor of the state also. Then the chief minister is having the power to look after the administrative work, development work, and education department, health department, each and everything. This chief minister is responsible for Uttar Pradesh. Suppose we talk about Maharashtra, fine, then again one chief minister is there, who is, one can say, the head, who looks after this Maharashtra, and so many power is he is having in his hand, so that he can look after his state very well. Fine. So these chief ministers have been provided fund also, so that they can work upon further development and progress of their particular state. What happened now? The state is also being divided into district, right? And district, combination of district is mandal, fine. And if we divide the district, small states, अगर हम districts का भी division करेंगे, ठीक है, तो बहुत छोटे-छोटे block level पे भी चीजें आ जाती हैं, फिर पंचायत level पर चीजें आ जाती हैं, मतलब हमने divide कर दिया है. अगर हम पूरी कंट्री को एक साथ रूल करना चाहें कि हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं, तो हम ये चाहें कि वही पूरा
रूल रेगुलेशन बनाए तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो अगर हमारे पास जितने स्टेट्स हैं उतने हमारे पास चीफ मिनिस्टर्स हैं, उनकी और भी मंत्रिमंडल होते हैं, उनके और भी कैबिनेट में लोग होते हैं जो उनकी हेल्प करते हैं, राइट। तो वो क्या करते हैं कि भाई आपको ये स्टेट दे दिया, आप इसके पीछे लुक आफ्टर करिए। तब वो उनके पास भी कुछ अथॉरिटीज होती है, हमने जो एक स्टेट का डिवीजन कर रखा है, स्टेट में कितने सारे डिस्ट्रिक्ट होते हैं, बहुत सारे मंडल्स होते हैं। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो 18 मंडल है, है ना। तो एक मंडलों का हेड हो गया, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी आ गए, फिर और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी हम उसके नीचे चलते चलते जाते हैं, ब्लॉक लेवल पे आ जाते हैं, है ना। और ब्लॉक लेवल से भी नीचे आए तो फिर छोटे छोटे टाउन्स हैं या फिर विलेजेस हैं, तो ग्राम पंचायत लेवल तक आ जाते हैं। तो ऐसा होता क्यों है? इसको हम फेडरल सिस्टम को हम सेपरेशन ऑफ पावर अभी हम लोग पढ़ेंगे, तो उसमें क्या है कि जो फेडरल सिस्टम है इसमें हमने जो है काम को डिवाइड कर दिया। सपोज जैसे कि यू आर हैविंग योर स्कूल, योर स्कूल इज बीइंग लुक्ड आफ्टर बाय योर प्रिंसिपल, योर प्रिंसिपल इज अ पर्सन हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द होल स्कूल, बट इफ यू से दैट योर प्रिंसिपल शुड बी प्रेजेंट फ्रॉम क्लास नर्सरी टू 12th एंड टेकिंग ऑल द क्लासेस एट द सेम टाइम, विल इट बी पॉसिबल? It's not possible. It's totally impossible because one man can be at only one place at one time. Suppose that person is teaching chemistry in class 12th. That same person cannot teach in class LKG Hindi rhymes. It's not possible because he's already engaged somewhere. So that's why the division has been made. Like suppose your school is one country, fine, and your principal is the main head. Like if we talk about India, India is one country and the main head is chief minister, that's president, prime minister of that country, fine. Now that prime minister is the main head, the union, जिसको हम central government कहते हैं, जिसमें बहुत सारे लोग आते हैं, उनकी पूरी cabinet होती है, अलग अलग हमारे पास defense है, रक्षा मंत्रालय है, home ministry है, ठीक है, foreign trade affairs है, so many types of फील्ड्स आर बी देयर, कोई हेल्थ मिनिस्टर है, कुछ कोई कुछ एरिया दिख रहा है, कुछ रोड एंड ट्रांसपोर्ट देख रहा है, क्या है हमारे पास जो ये मिनिस्ट्री है, ताकि हमने पास क्या किया है, डिवाइड कर दिया है, है ना। तो ये उन लोगों को देखेंगे, लेकिन फिलहाल अभी हम जो बात कर रहे थे कि हम स्कूल में है, स्कूल को लुक आफ्टर करने के लिए मेन हेड कौन है? प्रिंसिपल। आप उसी तरह से कंट्री है, कंट्री को मेन लुक आफ्टर करने के लिए कौन है? प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। अब कंट्री के पास कई कई स्टेट्स हैं, स्टेट्स हो गई, और स्कूल की अगर हम बात करें तो स्कूल के पास कई क्या है, क्लासेस हैं, वो नर्सरी से लेकर 12th तक हुई। अब जिस तरह से एक क्लास के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? क्लास टीचर, फाइन। अब क्लास टीचर है तो क्लास टीचर की वो होल सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई, क्योंके पास सपोज 40 बच्चे हैं तो 40 बच्चे के बीच को लुक आफ्टर करना, ठीक है, उनके उनके एकेडमिक रिकॉर्ड रखना, मेडिकल रिकॉर्ड रखना, ईच एंड एवरीथिंग, है ना, एड्रेस का रिकॉर्ड, उनके पेरेंट्स के साथ टच में रहना, ईच एंड एवरीथिंग इज लुक्ड आफ्टर बाय द क्लास टीचर। अब क्लास टीचर किसके अंडर में काम कर रहे हैं? प्रिंसिपल के। कुछ भी होगा तो हम बीइंग अ प्रिंसिपल हम किससे बात करेंगे? क्लास टीचर की। भाई हमें फिफ्थ क्लास के बारे में बात करना था, उस बच्चे से मिलना था, तो पूरा रिकॉर्ड मेंटेन किसने कर रखा है? क्लास टीचर ने। उनको सारे बच्चों के बारे में सब कुछ पता है कि भाई दिस पर्सन इज वेरी मच अवेयर, बहुत इंटेलिजेंट है, ईच एंड एवरीथिंग। वो सारे बच्चों के बारे में इंफॉर्मेशन रखती है और उनका काम होता है, क्यों? क्योंकि उनके पास महज 30 से 35 या 40 बच्चे हैं जिनके पीछे वो आराम से लुक आउट कर सकते हैं। लेकिन जब उनको पूरे स्कूल दे दिया जा रहा है, सपोज स्कूल में अगर 4000 बच्चे पढ़ते हैं तो 4000 बच्चों का रिकॉर्ड रखना इट्स नॉट पॉसिबल। लेकिन जब हमने छोटे पैमाने पे टीचर्स को दे दिया तब वो हो गया। या फिर सपोज अगर टीचर भी अपने पावर को डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं या फिर उनको डिवाइड कर देते हैं, सपोज टीचर के एब्सेंस में कौन काम करता है? मॉनिटर काम करता है ना। तो वो क्या है कि भाई ये देखना है कोई भी बच्चा क्लास से बाहर ना जाए जब तक दूसरा टीचर क्लास में नहीं आ जा रहा है। तो वही काम करती है हमारे गवर्नमेंट। हमारे पास पूरा फेडरल सिस्टम है, द होल कंट्री इज देयर ओवर देयर, द यूनियन और द कैबिनेट और वी कैन से द सेंट्रल गवर्नमेंट इज देयर एट द टॉप लेवल। देन वी हैव डिफरेंट states in the countries, that state has been looked after by the chief minister of that particular state, that
state also have their certain helping bodies, like we have like in a classroom we have monitors, room monitors, a blackboard monitor, chalkboard monitor, and so many, right? So what are they? We are dividing the work and the work are being looked after properly. Then if we talk about India, the same, one country, central government is at the top, which is being looked after, which is responsible for the whole sole country. Now we have different states which are looked after by that chief minister of that very state, right? Then central government is at the top. This kind of system is known as federal system, because apart from having, because if we talk about the states, state ministers, chief minister are being responsible for the, responsible to whom? They are responsible for the, to the central government, because central government is at the par, it is at the topmost level, and upon below this there lies the state government. Fine, I hope this much must be clear. Then it is about federal system. Now we will be studying about separation of power, and one by one we will be discussing each of it. Fine. Yes, students. Now, as we have discussed about federal system, जिसमें क्या था, सेपरेशन नहीं, डिवीजन ऑफ पावर. जिसके पास एक पावर थी, हमने अपने पावर को डिवाइड कर दिया. जैसे कि क्लास टीचर ने अपनी कुछ पावर्स किसको दी, क्लास मॉनिटर को दी, कि हमें हमारे आंसर में आप पूरे क्लास को कंट्रोल कर सकते हैं. उसी तरह से जो हमारे कंट्री मैन ने, प्राइम मिनिस्टर ने कुछ पावर चीफ मिनिस्टर को दे दी अपने स्टेट को लुक आफ्टर करने के लिए. फाइन, तो ये क्या है, डिवीजन ऑफ पावर. पावर का क्या हो रहा है, डिवीजन है. हम आपस में क्या है, इसको डिवाइड कर दिया, इसको डिवाइड कर दिया, हमने अपनी पावर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया. फाइन, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, थोड़ा सा आप जो है इनके दे दी, आप डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं अपनी पावर, तो फिर क्या कर देंगे, रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई. ये चीफ मिनिस्टर किसको आंसरेबल है, दिस पर्सन आर आंसरेबल टू द प्राइम मिनिस्टर. और ये पूरा क्या है, ये हमारी पूरी सेंट्रल गवर्नमेंट है, विच लुक आफ्टर ईच एंड एवरीथिंग. फाइन, सो दिस वॉज दिस इन फेडरल सिस्टम डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर इज देयर. ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन, हमने अपनी पावर को क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया अलग अलग पैमाने में, भी फिर लोग आपको देखे, अपनी पावर्स हम आपको दे रहे हैं और आप उसको लुक आफ्टर करिए. फाइन, नाउ देयर इज सेपरेशन ऑफ पावर आल्सो. इस ये तो भाई बात है डिस्ट्रीब्यूशन की, कि हमारे पास जो पावर थे हमने दूसरे को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, वो लोग भी आराम से अपने स्टेट को देखेंगे एंड दे विल बी मैनेजिंग इट. नाउ दे विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर द देयर ओन पर्टिकुलर स्टेट. नाउ इफ वी टॉक अबाउट सेपरेशन ऑफ पावर, सेपरेशन मीन्स क्या होता है, सेपरेट करना, अलग है. सबका नियम कायदा कानून जो है हम कह सकते हैं दैट इज टोटली डिफरेंट. नाउ इफ वी से वी हैव थ्री फॉर्म ऑफ, वी कैन से द ऑर्गन ऑफ आवर कंट्री. द फर्स्ट इज लेजिस्लेटिव, सेकेंड वन दिस इज एट द टॉप लेवल, राइट. देन इट इज एग्जीक्यूटिव, दिस इज एट द मिडिल, and lower level we can say it is the judiciary. और इसके बाद आते हैं police officers and so many. मतलब एक बात कहने के लिए कि तीन organs हैं हमारे constitution में, हमारे country में काम करने के लिए, ताकि हमारी जो country है it can work smoothly. Fine. अब पहला है हमारा topmost legislator. Legislator जिसको हम parliamentary, parliament जो हमारी होती है लोकसभा राज्यसभा, से अबाउट लेजिस्लेचर, देन वी हैव पार्लियामेंट. पार्लियामेंट का काम क्या होता है, इट फ्रेम्स लॉ, राइट. जैसे कि आप लोग ने जब हमारा पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट आपने देखा होगा, संसद भवन में जब बैठे रहते हैं, लोकसभा होती है, राज्यसभा होती है, बहुत सारे जो अलग अलग रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो लोग बैठते हैं, अपनी अपनी बातों को रखते हैं कि भाई हमारे यहाँ का ट्रांसपोर्ट नहीं सही है, इट शुड बी करेक्टेड. इफ आर एजुकेशन सिस्टम इज नॉट गोइंग वेल, वी हैव सर्टेन न्यू
we are having certain new suggestions to improve our education policy. Then who is going to look after it? Then education minister is telling his own views about education development. Fine. Suppose one health minister is there, or a person who wants to say something that health in health we need to have some more amendments should be made, or more laws should be made to, or the medicine should be made much cheaper so that it should be easily available to the general public. Generally, the cost of the medicines are very, very high. Fine. So these are certain suggestions. So these are being discussed by the elected representative in the parliament. Fine. How are these people elected? We will be proceeding and studying deeply in our next chapters. Right now, you just need to know about it, that these person, when we are having a democratic form of government, we elect our representative who are going to rule and govern us and supervise us, make special provisions for us, look after us. Then these elected representative, expert of that very field, are sitting in the parliament, fine. And over there, the laws are being made. How the laws are being made? Suppose if the laws is getting the majority, that's most of the, like we have a voting system in our classroom, fine. Suppose two boys are there and we want that someone should be elected for as a class monitor. The teachers ask to whosoever wants that A should be the monitor, raise your hand. All the students raise their hand. Then the teacher asks, now whosoever wants that B should be the class monitor, raise your hand. Again the class rose their hand, fine. Then suppose he got 11 votes, he got 14 votes, then he is the winner, fine. In the same way, when we have parliament, we have a voting system. Do you think so this law should be made in, and if the majority is there, yes, this law should be implemented, then that law is being made, right? That means the main role of this legislature is to frame the laws, right? Now, here comes the middle level, that is known as executive. Isme kaun hote hain? Minister. Ab executive, जैसे कहते हैं एग्जीक्यूट करना, इंप्लीमेंट करना, क्रियान्वित करना चीजों को, तो वो कौन करता है? मिनिस्टर्स हैं, ठीक है। हमने हेल्थ रिलेटेड लॉ बना दिया, ट्रैफिक से रिलेटेड लॉ बना दिया, तो उसके लिए होल्स और रिस्पॉन्सिबल उसके मिनिस्टर्स हैं, जो ये काम करते हैं कि भाई लॉ को इम्प्लीमेंट करना है, फाइन। मतलब पेपर में तो लिख रहेगा नहीं लॉ, इट हैज टू बी इम्प्लीमेंटेड इन रियल लाइफ। देन एग्जीक्यूटिव क्या करती है? रूल्स को इम्प्लीमेंट कराने का काम। जुडिशरी, इनसे भी लोअर लेवल पे। अब जुडिशरी क्या है? कोर्ट्स इंटरप्रेट द लॉ, लॉ देखती भी नियम कायदे कानून जो हमने बना रखे थे वो सही सलामत फॉलो भी हो रहे कि नहीं। हमने ट्रैफिक रूल बना दिया यहाँ पे, उसको लोग कितना फॉलो कर रहे हैं? अगर कोई नहीं फॉलो कर रहे हैं तो उसको पनिशमेंट मिलेगा। पनिशमेंट कौन देगा? कोर्ट। अब इनके पास कोई पुलिस स्टेशन, पुलिस वाले जो आते हैं लोग, फाइन। तो ये क्या है? कोई भी अगर क्राइम वगैरह कर रहा है तो कौन? पुलिस पकड़ती है, उसको कस्टडी में रखती है, फिर कोर्ट में आता है केस, है ना। फिर ये सारे कोर्ट में उनको पेश किया जाता है, तारीखें मिलती हैं, फिर उसके बाद फाइनलाइज हो जाता है कि मतलब कि अगर जो हमारा कानून बना, ठीक है, उसको हम देख रहे हैं, अगर वो सही से किसी ने उसको सही से उसको फॉलो नहीं किया, कुछ गलत किया है, कानून को तोड़ा है, क्राइम किया है, देन that person will be punished, fine, and that punishment is decided by the judiciary. Now judiciary is responsible to the executive, who are their top. Now executive ki top pe kaun hai? Legislator. Wo kaun hai? Parliamentary. Jo court mein karti hai, law ko frame karte hai, theek hai. To ye teen organ hai jo hamare constitution mein bana hai, rules regulation law to ban gaya. और इसको एग्जीक्यूट कराने का मिनिस्टर्स कर लेते हैं और वो इम्प्लीमेंट कराते हैं लॉ को। अब लॉ कितना इम्प्लीमेंट हुआ, अगर किसी ने कुछ भी लॉ को ब्रेक किया है तो वो पनिशमेंट देने का काम कौन करता है? जुडिशरी करती है। तो मतलब एक चेक और बैलेंस का एक सिस्टम बना होता है
in which are three level government is there, executive, sorry, legislature, executive and the judiciary, which looks after each and everything, whether the things are going on very well or not. Fine. So, in this way, our government work. I hope this much be clear to you all. Let's proceed further. Students, now we will be discussing about parliamentary form of government. In India, which is a democratic country, we have parliamentary form of government in which we have two bodies are there. One is Lok Sabha and the Rajya Sabha. These are also known as two houses of the parliament, which comprises of elected representative. This representative are elected by the common public through the voting system. And what this vote is? That means 18 years and above. Who can vote? A citizen, any citizens, whether it is a male, female. If that person has attained the age of 18 or 18 plus, now that person is having the right to cast his precious vote and elect a person who will be acting on their behalf for their development. For their development, they have elected a particular person, a community they have elected. Now, this thing where 18 years and above people can cast their vote without any sort of discrimination, caste, culture, creed, rich, poor, anything. This is known as universal adult franchise, fine. And it is the one can say it is the most important thing in a democracy, that without any sort of discrimination, people can cast their vote. And vote matters a lot. That's why at the time of election, you might have seen in the newspaper, periodicals, magazines, television, big banners and hoardings are there. Please cast your vote. Why? Because it is very important. Because when we elect, only then we have a choice to say, yes, I think so this person can work for the development of our countrymen. Fine. लेकिन अगर हम वोट ही नहीं करते हैं तो हम क्या अपनी उस अधिकार को हटा देते हैं कि हम खामखा गवर्नमेंट पे क्लेम करते हैं कि भाई ये नहीं अच्छा है वो नहीं, लेकिन इलेक्ट किसने किया है? हम और आप लोगों ने. तो इसलिए ये जरूरी होता है कि अगर हमारे पास वोट करने का अधिकार है तो उस वोट करने के अधिकार को हम सही ढंग से इस्तेमाल करें और उस व्यक्ति विशेष को चुने जो उस वोट के हमारे प्रीशियस वोट के काबिल है. ठीक है, ये जो हमारे डेवलपमेंट के लिए काम करे, ना ही अपनी जेब भरने के लिए. फाइन, तो ये कोई बात कि भाई हम इलेक्ट करेंगे और वो इलेक्टेड बॉडीज हमारे लेजिस्लेट लोकसभा और राज्यसभा में काम करते हैं. हमारे गवर्नमेंट जिसको हम डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कहते हैं, वहां पे टू हाउसेस होते हैं पार्लियामेंट के, जिसको हम पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहते हैं. फाइन, दिस वॉज द थ्री पार्ट्स वी हैव टुडे डिस्कस अबाउट फेडरल सिस्टम, जिसमें क्या होता है कि पूरी बहुत बड़ी कंट्री है हमारी इंडिया, उसको सुपरवाइज करना, लुक आफ्टर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, इसलिए उसको स्टेट्स में अपने पार्ट्स को हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं. हम मीन्स सेंट्रल गवर्नमेंट अपने पार्ट्स को डिस्ट्रीब्यूट कर देती है और वो लोग सारे स्टेट मिनिस्टर्स अपने अपने पैमाने पर, अपने अपने लेवल पर अपनी कंट्री को डेवलप करने का काम करते हैं. फाइन, अपने स्टेट को डेवलपमेंट करेंगे तो ओवरऑल कंट्री का डेवलपमेंट होगा ही. ठीक है, ये होगी, ये हमने पढ़ा. ये हमने डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर या फेडरल सिस्टम में पढ़ा. फिर हमने सेपरेशन ऑफ पावर पढ़ा कि जिसमें तीन फॉर्म की गवर्नमेंट पड़ी,
लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और एंड जुडिशरी। जुडिशरी जो कानून व्यवस्था को इंप्लीमेंट कराने जो नहीं उसको फॉलो करता उसको पनिश करती है। मिनिस्टर्स का फॉर्म करता है लेजिस्लेटिव गवर्नमेंट जो क्या करती है, मिनिस्टर्स इंप्लीमेंट कराती है लॉस को। और पार्लियामेंट्री फॉर्म नियम कायदे कानून या लॉ को बनाने का काम पार्लियामेंट्री करती है। ठीक है, तो ये चेक और बैलेंस का सिस्टम बना होता है। और ये हमारे पास होते हैं दो हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट, लोकसभा और राज्यसभा, दोनों मिलजुल कर आपस में कोऑर्डिनेशन के साथ कंट्री के डेवलपमेंट के लिए काम करते हैं। अब आपके चैप्टर का जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, फंडामेंटल राइट्स एंड फंडामेंटल ड्यूटीज, डायरेक्टर प्रिंसिपल्स ऑफ द स्टेट पॉलिसीज, ये हम लोग आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि जैसे कि अगर हम आर्ट कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ रहे हैं या फिजिकल फीचर्स ऑफ इंडिया पढ़ रहे हैं या लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड पढ़ रहे हैं, मोशंस ऑफ द अर्थ पढ़ रहे हैं, जो भी है, आप अगर कोई सीरीज बनी है पार्ट वन, पार्ट टू, पार्ट थ्री, तो आप तीनों सीरीज, चारों सीरीज, जितनी भी सीरीज बनी हुई है, पार्ट्स बने हुए हैं, उसको फॉलो करिए। पहला पार्ट देखिए, उसको समझिए, दूसरा पार्ट देखिए, उसको समझिए, तीसरा पार्ट देखिए, उसको समझिए, और जब पूरा पार्ट आपके सामने हो तो पूरे सीरीज को एक बार कंटिन्यूशन में देखिए, तो पूरा चैप्टर आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ध्यान से हर एक बात को समझने की जरूरत है। ब्लैक बोर्ड पे जो समरी है उसको एनालाइज करिए, उसको दिमाग में फ्रेम अप करने की कोशिश करिए कि किस तरह से बार ग्राफ या किस तरह से फ्लो चार्ट्स बने हुए हैं, उसको मेमोराइज करने की कोशिश करें या उसके नोट्स बनाने की कोशिश करें। द थिंग्स विल बी वेरी मच क्लियर टू यू। और आने वाली सीरीज में हम लोग अपने मौलिक अधिकारों के बारे में जानेंगे, अपने कर्तव्यों के बारे में जानेंगे और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसीज के बारे में भी समझेंगे। तो आज के लिए इतना ही। बाय द टाइम, कीप वॉचिंग, कीप लर्निंग। थैंक्स फॉर वॉचिंग।